मिस्टर जयराम यादव जी प्लीज पिकअप द कॉल। यादव जयराम जी प्लीज अपना फोन को रिसीव करें और बात करें। बहुत ही जोरी बात करनी है। जयराम यादव जी प्लीज पिकअप द कॉल। आपको किसी ने दिल से याद किया है, प्लीज पिकअप द कॉल। जयराम यादव जी प्लीज पिकअप द कॉल। थोड़ी सी टाइम निकालकर फोन को रिसीव करें और बात करें। जयराम यादव जी प्लीज पिकअप द कॉल। जयराम यादव जी प्लीज।